اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کرائم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر شہزاد اکبر کی پریس کانفرنس شامل ہے۔ شہزاد اکبر جو کہ اسپیشل اسسٹنٹ ہیں اکاؤنٹیبلٹی اور وزارت داخلہ کے حوالے سے، آج انہوں نے کیا کچھ کہا، ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں اور وہ کر کیا رہے ہیں۟ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس کے حوالے سے۔ حکومت پنجاب کافی زیادہ کنسرن نظر آتی ہے، اگر حکومت پنجاب کی تسلی نہیں ہوتی تو کیا نواز شریف کی ضمانت منسوخ ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ فریال تالپور کی بھی بات کریں گے اور اس 60 سالہ عاشق کی بھی بات کریں گے جس کی درگت بنا دی اس کے اپنوں نے ہی۔ آغاز کرتے ہیں پروگرام کا، اور آغاز سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ رمشا چودھری ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شامل ہے، ماہر قانون ہے، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتی رہیں گی۔ لیے چلتے ہیں آپ کو اسلام آباد۔ اسلام آباد جہاں شہزاد اکبر نے پریس کانفرنس کی، ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر آصف شاہ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ شہزاد اکبر نے ایسی کون سی باتیں کی کہ اپوزیشن بھی نالا ہے اور شہزاد اکبر کے دوست بھی ان سے خوش نظر نہیں آتے۔ جی آصف۔ جی رائے صاحب، شہزاد اکبر صاحب نے جو ہے وہ آج پھر چودھری شوگر ملز کے حوالے سے بڑا انکشاف کیا۔ پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ کارپوریٹ سیکٹر کا ایک بہت بڑا فراڈ ہے، منی لانڈرنگ کے لیے رقمیں استعمال کی گئی ہیں اور جعلی جو ہے فرمیں بنائی گئی ہیں جن کے نام پر قرضے لیے گئے ہیں۔ شہزاد اکبر صاحب نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف نے جب چودھری شوگر مل لگائی تو انہوں نے صرف 13 لاکھ روپے کے اثاثے ظاہر کیے، جبکہ شیڈرن جرسی کے نام سے آف شور کمپنی بنائی گئی۔ آف شور کمپنی میں آنے والی 8 اور کمپنیوں نے بھی شیڈرن کمپنی کا پتہ دیا، یہ تمام ایک ہی ایڈریس پر کام کرتی رہی۔ اس کمپنی کے ذریعے مشینری خریدنے کا دعویٰ کیا گیا۔ چودھری شوگر ملز کے لیے 80 ملین قرض لیا گیا۔ پنجاب کارپوریٹ کمپنی نے بھی شریف خاندان کو قرض دیا۔ پنجاب کارپوریٹ نے 65 ملین قرض شریف خاندان کو دیا۔ شہزاد اکبر نے کہا کہ چودھری شوگر مل بہت بڑا کارپوریٹ فراڈ ہے، قاضی فیملی کے نام سے پاکستان میں اکاؤنٹ کھولے گئے۔ سب سے زیادہ ایشو جو ہے وہ مریم نواز شریف کا ہے، شیئرز پہلے نواز شریف پھر مریم نواز کے نام منتقل ہوئے۔ سلمان شہباز سے پہلے سارا کام اسحاق ڈار کرتے تھے، اور چودھری شوگر ملز کے اثاثے جو ہیں وہ 6.5 ارب روپے کے ہیں، یعنی کہ ان کا کہنا تھا کہ 13 لاکھ سے جو معاملہ شروع ہوا وہ 6.5 ارب روپے تک پہنچا، اور پھر یہاں سے یہ معاملہ ایسا بنا کہ آف شور کمپنیاں اور پھر مریم نواز شریف صاحبہ اور پھر شہباز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب، یہ تمام جو تھے اسی معاملے کو دیکھتے رہے، اور پھر یہاں سے ایک بہت بڑا کارپوریٹ سکینڈل جو ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ آصف شاہ آپ کا۔ کارپوریٹ سکینڈل کی بات کی، یہ معاملہ پہلے ہی عدالت کے اندر ہے، سب جوڈس معاملہ ہے، پھر شہزاد اکبر کو آج میڈیا کا سہارا کیوں لینا پڑا؟ جب میڈیا پرسنز کوئی بات کرتے ہیں تو پھر یہ بات کی جاتی ہے کہ یہ معاملہ تو عدالت کے پاس زیر سماعت ہے، اس معاملے کو میڈیا کے اندر نہ لایا جائے، میڈیا ٹرائل نہ کیا جائے۔ یہ وہی عمران خان اور ان کے ساتھی ہیں جو میڈیا ٹرائل کے خلاف باتیں کرتے رہے ہیں، آزادی اظہار پر قدغن لگانے کی باتیں کرتے رہے ہیں، لیکن جب انہیں موقع ملتا ہے تو پھر وہ میڈیا کو اسی طرح استعمال کرتے ہیں جیسے وہ چاہتے ہیں۔ رمشا چودھری، کیا یہ معاملہ سب جوڈس نہیں ہے؟ چودھری شوگر مل تو زیر التوا ہے عدالت کے روبرو، اور مریم نواز اس کے اندر ضمانت کے اوپر ہیں، تو پھر ایسے معاملات کو میڈیا کے اندر لانا کیا یہ میڈیا ٹرائل کنسیڈر نہیں ہوگا؟ ایتھکس کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، میڈیا ٹرائل ہی ہے یہ، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ کورٹ میں ایک میٹر جو آلریڈی چلا گیا ہے، کورٹ اس کو ڈیسائیڈ کر رہی ہے، ابھی تک اس پہ کوئی ورڈکٹ نہیں آیا، تو اس طرح آ کر آپ انفارمیشن لیک کر رہے ہیں میڈیا پر، واٹ آر یو ٹرائنگ ٹو پروو ہیئر؟ اگر آپ کے پاس کوئی سرٹن انفارمیشن ہے، اور اگر آپ کسی بیورو میں کام کر رہے ہیں اور آپ کے پاس اتھارٹی ہے، دین ٹیک دیٹ انفارمیشن ٹو کورٹ رادر دین برنگنگ اٹ اپ آن میڈیا۔ دوسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ ایک انسان جس کا گریبان خود نہیں صاف، وہ اس ٹائم پر دوسروں پر کیچڑ اچھال رہا ہے، اینڈ دس از رانگ۔ دس از یہ وہی شہزاد اکبر ہیں جن کا راولپنڈی کے پاس رواد کے قریب کوئی زمین کا جھگڑا ان کے بھائی کا اور بیٹے کا ہوا تھا کسی کے ساتھ، دو سرکاری افسران آپس میں لڑ پڑے تھے، وہ بھی ایشو ان کا چل رہا ہے۔ دوسرا ان کا ایشو جو ان کا ایسٹ ریکوری انہوں نے بنایا ہوا ہے، اس کے اندر ان کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اٹس ناٹ بیکڈ اپ بائی لا، ان کی کوئی ٹی او آرز نہیں بنی ہوئی اس کے اندر، اور وہ بالکل لا کے بغیر کر رہے ہیں۔ اس پہ بھی کورٹ نے اب وہاں پر کیس ایک سٹارٹ ہو رہا ہے، اور وہاں پہ انیشیٹ ہو جائے گا، تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ کس وہ ہوتا ہے کہ کس
कहाँ तक उनका आती है डोमेन आती है, किन मामलात को वो छेड़ सकते हैं। यकीनन ये एक अहम मामला है जिसके ऊपर इन्हें देखना चाहिए, लेकिन सवाल यहाँ पर रमशा ये पैदा होता है कि शहजाद अकबर, जैसे कि आपने खुद कहा कि उनका अपना दामन साफ नहीं है, और इमरान खान तो बड़ी तलकीन किया करते थे कि वो लोग जिनके कोई अपने स्टेक्स हों उनको कोई ओहदा नहीं देना चाहिए, और शहजाद अकबर साहब तो दो दो ओहदों की तनख्वाहें भी ले रहे हैं। ऐसा शख्स आकर अगर किसी पार्टी का स्पोक्समैन बनकर बातें करे तो जस्टिफाइड है? कानून इस हवाले से क्या कहता है, और एथिक्स तो आपने बता दिए हैं। जस्टिफाइड बिल्कुल नहीं है कि आप एक ऐसा काम करें जो आपकी पार्लियामेंट ने और कैबिनेट ने अप्रूव नहीं किया हुआ। अगर आपकी गवर्नमेंट अलाउ कर रही है इस तरह की एक्ट्स, तो ये गलत है, बहुत हद तक गलत है, और इमरान खान को इस चीज़ पर भी नोटिस लेना चाहिए। ऑल दोज पीपल हु आर देमसेल्व्स इन्वॉल्वड इन करप्शन, दे आर ट्राइंग टू एंड करप्शन, दैट इज नॉट पॉसिबल। जो आपने अभी बात की कि इनके खिलाफ भी कोई केस अदालत के अंदर जाने वाला है, मुमकिन है कोई पिटीशन वगैरह तैयार हो रही हो, वो पिटीशन क्या है, किस किस्म की पिटीशन होगी, इनकी डोमेन को महदूद करने की बात होगी, इनके इख्तियारात के हवाले से बात होगी, या इनकी पर्सनल कैपेसिटी के हवाले से बात है? ये चैलेंज एक पूरा होगा एक डिपार्टमेंट के ऊपर, जिस कैपेसिटी में ये दूसरों के टैक्सेस देख रहे हैं, दूसरों की प्रॉपर्टीज को देख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, उनके हर चीज को ट्रैक कर रहे हैं, वो उस पर ये क्वेश्चन उठा है कि whatever he is doing, is he even capable enough to do it, or even this department does it, has those grounds, inke legal grounds hain strong enough ki ye usko kar sake? Pehli baat to yahan pe legality of the department aa gayi, inka jo dusra ohda hai kya unko legal way se appoint kiya gaya hai, aur wo pura department legal way se bana hai ki nahi bana? Court mein is issue par aaya jayega, aur agar wahan pe aapki information kya hai ki inka jo department banaya gaya hai, jo inko portfolio diya gaya hai, वो वायलेशन ऑफ लॉ है, बाईपास किया गया है लॉज को? वायलेशन ऑफ लॉ इसलिए है क्योंकि ना तो पार्लियामेंट के किसी मेंबर ने उस चीज को अप्रूव किया है, ना कैबिनेट से अप्रूवल मिला है, और जो चीज वहां से अप्रूव नहीं होंगी वो लॉ के किसी भी डोमेन में फॉल नहीं करेंगी। ये प्रोगेटिव नहीं होगा प्राइम मिनिस्टर का? प्राइम मिनिस्टर के प्रोगेटिव बहुत रिजर्व्ड होते हैं, इतने ज्यादा भी अलाउड नहीं होते, जितना हम लोगों का एक प्रस्पेक्टिव है कि बहुत ज्यादा सब कुछ अलाउड है, बट ऐसा नहीं होता। अगर कोर्ट ने इस डिपार्टमेंट को इलीगल कर दिया तो इमरान खान की गवर्नमेंट पे बहुत नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा, एंड इवन दिस पर्सन, इसने जो जो एलिगेशंस लोगों पे लगाई वो भी वापस जाएंगी, तो इट्स गोना हैव अ लॉट ऑफ नेगेटिव इम्पैक्ट। कहा जाता है कि उंगली वो उठाए दूसरों के ऊपर जिसका अपना दामन साफ हो, और मेरा ख्याल है कि शहजाद अकबर साहब ये वक्त की अहम तरीन जरूरत है कि आप अपने दामन को साफ करके दिखाएं, आप बताएं कि आपका दामन साफ है, आपके भाई बेटे किसी रिश्तेदार ने जमीन पर कब्जे की कोशिश नहीं की, और किसी ने जो है वहां पर जाकर सरकारी रसूख इस्तेमाल नहीं किया, सरकारी गाड़ियां इस्तेमाल नहीं की। वो गाड़ियां तो आपकी गाड़ियां थी, जो गाड़ियां आपके रिश्तेदार वहां पर लेकर गए, और जमीन के कब्जे के हवाले से आप पर इल्जाम आ रहे हैं। मेरा ख्याल है कि अगर आप पहले इन चीजों को क्लियर कर दें और उसके बाद बाकी मामलात को उठाएं तो ज्यादा मुनासिब होगा। और जहां तक रमशा ने बताया कि आपकी डोमेन को भी चैलेंज किया जाने वाला है, आप उसकी भी तैयारी कर लीजिए, ज्यादा बेहतर आपके लिए ये होगा बजाय इसके कि आप दूसरों के ऊपर उंगलियां उठाएं। और अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनके अहले खाना ने, उनकी साहबजादी ने कोई जुर्म किया है तो फिर उसके लिए अदालत का दरवाजा खटखटाएं, क्योंकि यह मामला अदालत में जेर समात है। चौधरी शुगर मिल जो है उसके अंदर मरियम नवाज शरीफ जमानत के ऊपर रहा है, इस केस के हवाले से सबूत लेके अदालतों में जाएं। एक जानब एहतसाब अदालत के हवाले से, एहतसाब के जजेस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स की अदालतें ये बार बार बयान करती नजर आती हैं कि एहतसाब का अदारा अपना काम नहीं कर रहा और उनकी एलिजिबिलिटी के ऊपर जो है क्वेश्चन मार्क लग रहे हैं। मेरा ख्याल है कि पहले अपने दामन को साफ कीजिए, अपनी अकाउंटेबिलिटी खुद कर लीजिए, फिर दूसरों की अकाउंटेबिलिटी शौक से कीजिए। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत से मुतल्लिक है। आज हुकूमत पंजाब ने एक मरासला लिखा है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के डॉक्टर को, जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को भी मिलेगा, जिसके अंदर यह कहा गया है कि जो रिपोर्ट्स भिजवाई गई हैं वो रिपोर्ट्स नाकाफी हैं और मुबहम हैं। एक वाज़े रिपोर्ट इस हवाले से फ्राहम की जाए, अगर यह रिपोर्ट फ्राहम नहीं होती तो क्या मुस्तकबिल होगा नवाज शरीफ की जमानत के हवाले से, यह रमसा जज से जानेंगे। लेकिन उससे पहले इब्ने अली हमारे साथ मौजूद हैं, इब्ने अली से जान लेते हैं कि इस मरासले के अंदर मजीद क्या कहा गया है। जी इब्ने अली। जी भाई साहब, बिल्कुल पंजाब हुकूमत ने नवाज शरीफ की सेहत के मामले पर फ्राहम करता जो दस्तावेजात हैं उनको नाकाफी करार दिया है, और जो मेडिकल रिपोर्ट है नवाज शरीफ की दर हकीकत वो मांग रही है कि असल मेडिकल रिपोर्ट जो है उनकी रोशनी में फैसला किया जाएगा कि अब नवाज शरीफ को जो 3 दिन के अंदर अंदर जो रिपोर्ट भिजवाने का मरासला भेजा है, अगर उसकी बात की जाए तो
3 दिन में वो रिपोर्ट सबमिट करवानी होगी, जिसके बाद पंजाब हुकूमत अपना फैसला करेगी कि आया कि वजारत से दाखिला। इब्ने अली के साथ हमारा राबता मौसर नहीं है, इसलिए मैं आपको बताता चलूं कि जो मरासला लिखा गया है उसके अंदर सिर्फ यही कहा गया है कि ये रिपोर्ट्स नाकाफी हैं और मुबहम हैं। लेकिन दूसरी जानब मेरी नज़र के अंदर ये होना चाहिए था कि हुकूमत पंजाब बताती कि उनको कौन कौन सी रिपोर्ट्स दरकार हैं, ताकि नवाज शरीफ और उनके डॉक्टर्स जो है, उनके वकील साहबान, उनको वो रिपोर्ट्स फ्राहम कर सकते। रिमशाह, क्या कहेंगी आप, क्या हुकूमत पंजाब की जानब से ये मरासला भिजवा देना कि जी रिपोर्ट मुबहम है, रिपोर्ट्स जो नाकाफी हैं, ये काफी है बरासला, या फिर इसमें स्पेसिफाई करना चाहिए था? देखिए, अभी उनका लैप्स किया है टाइम पीरियड बेल का, और सबसे पहले एक्शन स्टेप गवर्नमेंट ने यही लेना है कि उन्होंने उनको एक लेटर लिखना है और उनसे कहना है कि हमें रिपोर्ट्स भेजें। अब वो इनसफिशिएंट रिपोर्ट्स भेज रहे हैं, ऑल्दो ऐसा यूके में होता नहीं है कि वो आपको इनसफिशिएंट रिपोर्ट्स दें, दे गिव यू प्रॉपर रिपोर्ट्स। अगर वो आपको इनसफिशिएंट रिपोर्ट्स, दे आर ट्राइंग टू कंसील द फैक्ट्स, देन अब गवर्नमेंट ने उनको रिपोर्ट्स मांगी हैं। अगर इफ फॉर इंस्टेंस दे डू नॉट सेंड द प्रॉपर रिपोर्ट्स अगेन, तो गवर्नमेंट कोर्ट के अंदर जाकर उनके रेड वारंट्स निकलवाकर इंटरपोल के थ्रू उनको वापस बुलवा सकती है। या अपनी तसल्ली के लिए हुकूमत पंजाब ये भी तो कर सकती है, क्योंकि मशीरे सेहत जो पंजाब की हैं वो खुद डॉक्टर हैं, एक सीजेंड और सीनियर डॉक्टर हैं, वो खुद भी तो बता सकती हैं स्पेसिफिकली कौन कौन सी रिपोर्ट दरकार है, ताकि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत से मुतल्लिक मुकम्मल जायजा लिया जा सके। देखिये, जब वो जा रहे थे तो यहाँ के सब सब डॉक्टर्स ने मिलकर पैनल बनाकर उनकी रिपोर्ट्स को चेक किया था। आई थिंक अभी भी यही होना चाहिए, एक पैनल डॉक्टर्स का जो सब उनकी रिपोर्ट्स देखें और उसके बाद बताएं कि वो सेटिस्फैक्ट्री है कि नहीं। बट इन दी एंड डिस्क्रेशन गवर्नमेंट के पास ही है। अगर उनको लगता है कि इनसफिशिएंट इंफॉर्मेशन है उनकी रिपोर्ट्स में और वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, तो वो एक्शन ले सकते हैं, फिर वो अदालत के अंदर जा सकते हैं। और अगर ले सकते हैं जी, और इसका दूसरा पहलू जो है वो ये है कि अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की रिपोर्ट से मुतमईन नहीं होती और वो अदालत के अंदर जाती हैं, तो क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जमानत खारिज कर दी जाएगी, या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वकला को मौका दिया जाएगा कि वो इस हवाले से अपना मौकफ बयान करें? देखिए, अगर वो लोग रिपोर्ट्स प्रॉपर नहीं भेजते तो कोर्ट तो यही कंसिडर करेगी कि वो मिसयूज ऑफ कंसेशन ऑफ बेल कर रहे हैं, तो उसमें वो यही बाद में उनके वारंट्स जारी करेंगे और फिर वो इंटरपोल के थ्रू वापस आएंगे, विच आई थिंक उनकी पार्टी के लिए एक जिल्लत का मार्क होगा, एंड इट वुड बी वेरी बैड फॉर देम कि वो जो वोट को इज्जत दो की बात किया करते थे, बैरून मुल्क बैठे हैं, अल्लाह उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, और अगर वो बीमार नहीं है तो उनको बैरून मुल्क से पाकिस्तान वापस आ जाना चाहिए। बसूरत दीगर उनकी पार्टी के लिए, उनके वर्कर्स के लिए ये बात काफी जो है वो मुश्किल होगी डाइजेस्ट करनी, क्योंकि यहां पर पीटीआई के कारकुन भी उनको जीने नहीं देंगे। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी का ताल्लुक सिंध की अदी के साथ है। जी हाँ, फरियाल तालपुर की बात कर रहे हैं। फरियाल तालपुर के खिलाफ एक दरखास्त इलेक्शन कमीशन के रूबरू गई थी, वो दरखास्त खारिज कर दी गई थी। आज एक मरतबा फिर उस दरखास्त को दोबारा असर नौ बहाल कर दिया गया है। यह दरखास्त क्या थी, इलेक्शन कमीशन ने यह दरखास्त कब दायर की गई थी, अब इसका मुस्तकबिल क्या होगा, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर कंवल गोंदल मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी कंवल। जी बिल्कुल राय साहब, इलेक्शन कमीशन में फरियाल तालपुर के खिलाफ नाअहली के लिए दायर दरखास्त दोबारा समाअत के लिए जो है उसको मुकर्रर कर लिया गया है। एसीपी दरखास्त पर समाअत 3 फरवरी को करेगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 5 रुकनी कमीशन केस की जो है वो समाअत करेगा। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने फरीकैन को नोटिस जो है वो जारी कर दिए हैं। दरखास्त तहरीक इंसाफ के MPA अरसलान ताज और राबिया अजमर ने जो है वो दायर की थी। अरसलान ताज और राबिया अजमर ने फरियाल तालपुर के खिलाफ सालाना गोशवारों में जायदादें छुपाने पर दरखास्त जो है वो दायर की थी, जिसमें कहा गया है कि फरियाल तालपुर ने अपने सालाना गोशवारों में जायदादें जाहिर ना करने पर नायल किया जाए। ख्याल रहे कि इलेक्शन कमीशन ने अदम पैरवी पर फरियाल तालपुर के खिलाफ पहली नायली की दरखास्त जो है उसको खारिज कर दिया था। अब दोबारा जो दरखास्त है वो दायर की गई है। जी बहुत बहुत शुक्रिया कंवल गोंदल आपका। अरमशा, ये दरखास्त जो दोबारा दायर की गई है उसमें ये कहा गया है कि जो पुरानी दरखास्त थी उसको बहाल कर दिया जाए, क्या कानून के अंदर इस किस्म की कोई गुंजाइश मौजूद होती है, या अगर नई दरखास्त भी दायर की गई है तो क्या उसकी गुंजाइश मौजूद होती है कि एक शख्स पहले अदालत के रूबरू जाता है, अदालत का कीमती वक्त ज़ाया करता है, एक शहरी को अगर उसने कोई जुर्म नहीं किया तो उसको भी मेंटल टॉर्चर करता है, और उसके बाद अदम पैरवी पर दरखास्त जब खारिज होती है तो फिर एक नई दरखास्त लेकर आ जाते हैं, ये क्या तरीक़ाकार है? अगर देखिए उन पे नया एक केस फाइल कर दिया, अगर प्रीवियस केस को खोलने की बात करते हैं तो वो अपील में जाता है केस हमेशा, लेकिन अब उन पे नया केस बना दिया तो डेफिनेटली दे माइट हैव एडेड न्यू फैक्ट्स टू द केस,
वरना प्रीवियस फैक्ट्स की बेसिस पे वही केस दोबारा से फाइल नहीं किया जा सकता। एसेट बियॉन्ड मींस का ही मामला है पहली पिटीशन के अंदर भी और दूसरी पिटीशन के अंदर भी। जी उनका अभी केस डिसाइड होना है, हो रहा है, उनकी चल रही है, बट शी इज ऑन बेल राइट नाउ। उनका तो रिसेंट इशू व्हाट आई हैव हर्ड अबाउट इज कि वो उनके अकाउंट्स फ्रीज किए हुए हैं, शी इज डिमांडिंग कि मेरे अकाउंट्स अनफ्रीज किए जाएं सो शी कैन डू ट्रांजैक्शंस एंड एवरीथिंग एल्स। बट जहां तक उनकी नाअहली की बात है, वो कोर्ट डिसाइड करेगी मैटर प्रॉपरली तो फिर आगे जाएगा। अच्छा रिमशा, यहाँ पर एक चीज जो समझने वाली है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन के रूबरू दरख्वास्त गई, अदम पैरवी हुई, दरख्वास्त खारिज हो गई। मीनवाइल यही केस एसेट बियॉन्ड मीन के अपने आपने असासे जो है वो अपने आमदन के जराए से ज्यादा बना लिए, एहतसाब अदालत के रूबरू चला जाता है, वहां पर यह मामला चल रहा है, एहतसाब के जो अदारा है वो इस हवाले से तहकीकात भी कर रहा है, तो क्या दो पैरेलल फोरम्स के ऊपर एक ही केस को सुना देखा समझा जा सकता है? देखिए दो इंडिविजुअल इंस्टीट्यूशंस हैं, दो डिफरेंट ऑर्गन्स हैं, एक एक हमारा नैब है, हाँ जी, और दूसरा हमारी साइड पे यहाँ पे इलेक्शन कमीशन है। अब उनके जो क्राइम्स हैं वो डिफरेंट हैं, बल्कि उनके उन पे जो एलिगेशंस हैं दे डिफरेंट, एक जगह पे डिफरेंट केस चल रहा है, दूसरी जगह पे डिफरेंट चल रहा है, एंड यस ऐसे हो सकता है। अगर फॉर एग्जांपल हाई कोर्ट में ये केस चल रहा होता है, सुप्रीम कोर्ट में होता है, उन पे दो केसेस डिफरेंट होते तो उनको मर्ज कर सकते थे, बट डिफरेंट ऑर्गन्स में चल रहे हैं तो इस चाहे वो सेम केस हैं, एसेट बियॉन्ड मींस के केसेस हैं जी, तो फिर भी ये दो डिफरेंट अदारे हैं, उनकी डोमेन डिफरेंट है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन में उनकी कॉम्पिटेंसी, वेदर शी कैन बी इन द पार्लियामेंट, वेदर शी कैन इज शी लाइबल टू बी अ पार्ट ऑफ इलेक्शन, उस बेसिस पर उनका चल रहा है, जबकि नैब में उनकी एसेट्स लाइक जो उनकी प्रॉपर्टी है उस पर प्रॉपरली चल रहा है। सो दीज आर टू डिफरेंट एस्पेक्ट्स अगर उनको हम लोग देखा जाए तो। लेकिन इसकी प्रेयर तो डेफिनेटली डिफरेंट होगी, लेकिन केस तो सेम है और इसका अंजाम भी सेम ही होना है। अगर एहतसाब अदालत से उनको सजा हो जाती है तो भी वो नाहल हो जाएंगी, और इलेक्शन कमीशन के अंदर भी वो इसीलिए गए हैं कि इनको नाहल करार दिया जाए, इनके जो जायदादें हैं उनके एसेट से ज्यादा हैं, इनके आमदन के जराए से ज्यादा है। तो जब प्रेयर एक है तो हम अदालतों का, अदारों का वक्त क्यों जाया करते हैं? बेहतर था कि ये अदारे कोई और काम करते, छह छह अदारों के अंदर एक ही किस्म की पिटीशन चली जाना। क्या आप समझती हैं कि कानून के अंदर भी कोई थोड़ी सी कमी बेशी मौजूद है जिसे दुरुस्त करने की जरूरत है? कानून में तो बहुत से फ्लॉज हैं, वी कांट जस्ट क्वेश्चन दैट अप, बट आई बिलीव आई ऑल्सो सपोर्ट दिस पॉइंट एज वेल कि इन लोगों के लिए, सारे पॉलिटिशियंस के लिए तो एक अदारा ये लग बना दिया जाए जहाँ पे इनके केसेस डिसाइड हो, इनके लिए लोग ये लग बिठा दें। बाकी लोगों का भी ऑब्वियसली टाइम ज़ाया हो रहा है, डिपार्टमेंट्स का भी टाइम ज़ाया हो रहा है। अगर मैं पीपल्स पार्टी के एस्पेक्ट से बोलूँ तो फिर मैं यही कहूँगी कि इनको ड्रैग ऑन किया जा रहा है ताकि पीटीआई अपना टाइम निकाल जाए और ये लोग बस केसेस में फंसे रहे। खैर ये तो आप वकील साहिबान ही रास्ता दिखाते हैं सियासतदानों को या हम लोगों को कि लिंगर ऑन कैसे करना है, लटकाना कैसे है मामलात को। हम सबको मिलके बहसियत सोसाइटी, मेरा ख्याल है कि चीजों को दुरुस्त करने की जरूरत है। कानून का दुरुस्त इस्तेमाल जो है वो इंसानियत के लिए, इंसानों के फायदे के लिए होता है, लेकिन जब कानून को दुरुस्त अंदाज में इस्तेमाल नहीं किया जाता तो फिर उससे खराबियां पैदा होती हैं। यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो दो कहानियां हमारे पास मौजूद हैं, वो दो कहानियां मोहब्बत करने वालों से मुतल्लिक हैं। एक शख्स ने पसंद की शादी की तो उसकी नाक को चीर दिया गया, जबकि दूसरी जानिब 65 साल एक उधेड़ उम्र शख्स ने एक 55 साल शादीशुदा खातून को भगाकर ले जाने की कोशिश की, उनकी क्या दुर्गत बनी ये कहानी आपको सुनाएंगे। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। अगली कहानी का ताल्लुक जनूबी पंजाब के साथ है, जनूबी पंजाब का शहर सादकाबाद, जहां पर पसंद की शादी की गई और फिर उन लोगों ने जो इस शादी से खुश नहीं थे उन्होंने अपने बहनोई के नाक को काट दिया, नाक के अंदर एक तेज धार आला डालकर नाक को चीर दिया गया। इंतहाई दर्दनाक ये वाकया है। हमारे रिपोर्टर राव इमरान वहीद मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी राव इमरान जी, बिल्कुल मौजा पीरवानी के रहायशी अहमद अली ने 1.5 साल कबा अकरम की हमशीरा से पसंद की शादी की थी, जिसकी रंजिश में उन्होंने अहमद अली को 9 साथियों के हमरा मिलकर अगवा करके डेरे पर ले जाकर तशद्दुद का निशाना बनाया और फिर इसका नाक काट दिया। बाद में मुल्जमान जख्मी को सड़क किनारे फेंक कर फरार हो गए, जिसे मकीनों ने अस्पताल पहुंचाया। वाकिया का मुकदमा सादकाबाद पुलिस थाना सदर की चौकी बहादुरपुर ने दर्ज कर लिया है। इंचार्ज राणा रमजान के मुताबिक पुलिस मुल्जमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही है। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। रिमशा, यहाँ पर
जो एग्जाम्पल बनाया गया है वो ये कि हमने तुम्हारी नाक को काट दिया है। नाक को मुख्तलिफ अंदाज के अंदर काटा जाता है, लेकिन जिस अंदाज के अंदर इस नाक को काटा गया है इंतहाई तकलीफ देह है। हम वो फुटेज आप लोगों को नहीं दिखा सकते कि नाक के अंदर तेज धार आला जो है वो डालकर नाक को चीर दिया गया है, दो हिस्सों के अंदर तकसीम कर दिया गया है। यहां अटैम्प्ट टू मर्डर तो नहीं है, लेकिन जाहिर है कि इसके अंदर जानलेवा ये हो सकती ही थी जर्ब। तो क्या सजा हो सकती है यहां पर, और क्यों कर हम लोग ये समझने के लिए, ये हजम करने के लिए तैयार नहीं होते कि दीन इस्लाम है या कानून पाकिस्तान है इस बात का राइट देता है कि अपनी पसंद की शादी की जा सकती है, और जिस खातून ने पसंद की शादी की है वो अपने शौहर के साथ खुश है, ये साले किस बात की तकलीफ में है। जी ये हर्ट का केस बनता है जिसमें आप किसी को हार्म करते हो या उनकी बॉडी का किसी ऑर्गन को डिसफिगर करते हो, तो इसमें पीपीसी का 334, 335 एंड 337 अप्लाई होता है। ये जानलेवा भी हो सकता था, ये जानलेवा हो सकता था, बट इसको भी इट्स लाइक हार्म एंड हर्ट, और डिसफिगर किया आपने किसी के बॉडी पार्ट को एंड ऑल, सो इसमें कोर्ट एक्शन लेती है। कोर्ट में अगर ये को केस जाएगा डेफिनेटली एंड ऑल, तो इसमें सजा 10 ईयर्स की होगी उनको जिन्होंने ये किया एक्ट, वरना ओवरऑल इट्स अ वेरी बैड क्रिमिनल ऑफेंस। और जहां तक बात आई मोरालिटी की, हमारा कोर्ट सिस्टम भी अलाउ करता है कि अगर लड़की ने वली की परमिशन के बगैर शादी कर ली है एंड शी इज रीच एन एज ऑफ प्यूबर्टी, तो उसके बाद वो अपनी पसंद की शादी कर सकती है। हमारे पास प्रेसिडेंट भी है, आसमा जिलानी का एक केस था, आसमा जहांगीर का, ये उसमें उन्होंने साइमा वाला केस था, वो सब केस हवाले से मौजूद है, सब कुछ हमारे पास अवेलेबल है। फिर भी हम लोग अपनी ईगो को ले आते हैं एंड पीपल, ये ऑनर ही हो गया, या तो जाके अपनी बहन को मार देते, बट दे डिड नॉट डू दैट, उन्होंने इंस्टेड हार्म किया। ये भी किसी तौर पर कानूनी चीज नहीं है, इसकी इजाजत भी नहीं। इफ दे हैव डन इट वंस दे विल डू इट अगेन, एंड लोग देखकर इस चीज को वो इससे इम्प्रेस होते हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि वो इबरत लेते हैं, वो इम्प्रेस होते हैं, वो कहेंगे हमारी बेटियां बहनें ऐसे करेंगी, विल डू दिस टू देम एज वेल। तो ये फिर क्या ये लोग ये नहीं समझते कि हमारे दीन ने इस बात की इजाजत दी है, वो ये नहीं देखते कि हमारा कानून इस बात की इजाजत देता है, और बेटी को तो आपने ब्याहना है तो क्यों ना वहां ब्याया जाए जहां पर वो खुश है, जहां पर वो अपने शौहर के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार सके, बजाय इसके कि आप उसे किसी खूंटे के साथ बांध दे जिसे वो नापसंद करती है। मैं अब यहाँ पे एक बात कहूंगी कि हम लोग अब इट्स ट्रू कि हम लोग अपने लॉ को तो हमने बहुत दूर से देखा भी नहीं होगा, वी डोंट इवन फॉलो द लॉ, हम तो अपने दीन से भी दूर हो गए हैं, हमारे अंदर इतनी मोरालिटी नहीं रही कि हमारे दीन में जो चीज़ें दी गई हैं हम उनको फॉलो कर लें। वी आर नॉट इवन ह्यूमन, हमारे अंदर ह्यूमैनिटी मर गई है। तो इस तरह की हरकतें तो अभी दिस इज वन रिपोर्टेड केस, इमेजिन देयर आर सो मेनी अनरिपोर्टेड केसेस। आप क्या सजेस्ट करती हैं कि लोगों को कैसे ट्रेन किया जाए, जाहिर है आप भी इसी मुआशरे में रहती हैं, हम भी इसी मुआशरे के अंदर रहते हैं, लोगों में अवेयरनेस कैसे लाई जाए, किस तरह उन्हें समझाया जाए कि जहां पर लोग खुश रहना चाहते हैं लोगों को खुश रहने दें, क्यों लोगों के लिए आप उनकी सांस बंद करते हैं, आप क्यों कर उनके रास्ते बंद करते हैं, क्यों उनकी जिंदगियों को अजीरन बनाते हैं, और फिर होता यह है कि या तो वो खातून अपने शौहर को मार देती है या शौहर अपनी बीवी को मार देता है, क्योंकि नाचाकियां इस कदर पैदा होती हैं, और फिर यह मामला सिर्फ दो अफराद तक नहीं बल्कि घरानों तक फैल जाता है, बच्चे तबाह बर्बाद हो जाते हैं, दो पूरे के पूरे खानदान उजड़ के रह जाते हैं, एक मरने वाले का, दूसरा जेल जाने वाले का। यहाँ मैं दो बातें ऐड करूंगी, एक हम अपने रिलीजन से रिलेटेड करूंगी और दूसरा मैं एजुकेशन से रिलेटेड करूंगी। एजुकेशन इज द की टू सक्सेस, एवरीबडी सेड इट, इवन आवर प्रॉफिट सेड इट। आप लोगों को तालीम दें, आप उनको अवेयर करें, अवेयरनेस इज ऑल्सो एजुकेटिंग somebody। जब आप किसी को नॉलेज देंगे, आप उनको बताएंगे तरीकों का और उनको एक इनलाइटन करेंगे, तो वो इस तरह के काम नहीं करेंगे। दूसरा हमारे दीन का है कि हमने बेसिक एजुकेशन तो प्राइमरी सेकेंडरी स्कूलिंग तो हम दे ही नहीं रहे, अगर हम इस्लामिक स्कूलिंग भी थोड़ी सी दे दें और हम अपनी हदीस को और अपने कुरान को फॉलो करें, तो नोबडी विल टेक सच एक्शन और स्टेप्स। वो यही बात आ गई कि वी आर नॉट डूइंग एनीथिंग, हम ना अपने दीन को फॉलो कर रहे हैं ना हम एजुकेशन के पीछे जा रहे हैं। अब इसी एरिया के अंदर ये बाप पढ़ा होता, ये भाई पढ़े होते और ये बहन पढ़ी होती, तो ये करते ही ना ऐसा, वो एक लॉजिकल स्टेप लेते या कुछ इस तरह करते, वो इस तरह की हरकत ना करते।
और ये जो निकाह के अंदर कलमात पढ़ाए जाते हैं, जो ये पूछा जाता है कि फलाना शख्स फलाना आपको कबूल है मंजूर है, उसकी मंशा क्या है? क्या यही पूछना मंशा है कि क्या आपको फलाना शख्स या फलानी खातून पसंद है या नापसंद है? तो अगर ऐसे मौके के ऊपर खातून इनकार कर दे तो फिर इन लोगों की क्या इज्जत रह जाए, वो लोग जो इस किस्म का इंतकाम लेते हैं जो पसंद की शादियों के खिलाफ है? शादी का राइट अल्लाह ने हम सबको दिया है और हमारा जो निकाह नामा है उसके अंदर लड़के के राइट्स भी दिए हुए हैं, लड़की के राइट्स भी दिए हुए हैं। इफ़ अ गर्ल इज़ नॉट विलिंग टू साइन इट, उसकी अपनी चॉइस है ये, आप उसको फोर्सफुली शादी नहीं करवा वो सकते, निकाह हो ही नहीं सकता, वो निकाह वैलिड ही नहीं होगा, वो वैलिड ही नहीं होगा, वो फोर्स मैरिज में जाएगा। पूरे पूरी दुनिया के अंदर फोर्स मैरिज की जाए तो वो बाद में इफ दे कंज्यूमेट द मैरिज इट विल बी कंसिडर्ड अ रेप, मैरिटल रेप। तो उसमें भी हम यही कहेंगे कि आर लॉ इज सो ब्लैंक, आर लॉ इज क्वाइट ऑन दीज मैटर्स, कोर्ट्स भी कुछ नहीं कर रही कोई। अब एनजीओज फॉर एग्जांपल यहाँ पे पाकिस्तान में वो बहुत एक्शन लेती हैं इन चीज़ों के लिए, और हमारे अपने जो निकाह नामा है उसी के अंदर वो जो मेन होते हैं राइट्स लेडीज के दिए होते हैं उन पर सबसे पहले कट लगाते हैं, और कट लगा वो खुला का राइट है, खुला का राइट है उसकी मेजॉरिटी, उसके जो राइट्स हैं सारे उसकी मेंटेनेंस का और भी काफी चीजों का, उस पर फादर ब्रदर यही लोग सबसे पहले बैठ के उस पर क्रॉस लगाते हैं। फादर और ब्रदर तो दूर की बात है, मौलवी साहब जब आते हैं वो खुद निशान लगा कर लाते हैं कि ये तमाम तर चीजें काट दी गई हैं। एनीहाउ हमें इस हवाले से थोड़ी अवेयरनेस दिखानी चाहिए, बजाय इसके कि जिंदगियों को मुश्किल किया जाए जिंदगियों को आसान कीजिए, यही पैगाम हमारे दीन का है और यही पैगाम कानून का है। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें, अगली कहानी का ताल्लुक भी मोहब्बत के साथ है, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि इसको जस्टिफाई किया जाए, इस पर तनकीद की जाए, तो बेहतर है कि ये रमशा से ही पूछ लेते हैं। कहानी जो है वो हमारे रिपोर्टर ही आपको बताएंगे। एक 65 साल शादीशुदा शख्स एक 55 साल की खातून को जो खुद भी शादीशुदा है भगा कर ले जा रहा था, दोनों पकड़े गए, दुर्गत बनाई गई। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर वकास सदीकी मौजूद हैं, जलालपुर पीरा से उनका ताल्लुक है। जी वकास, क्या मामला हुआ? हाँ जी बिल्कुल, ये जलालपुर की तारीख में अपनी नौयत का इंतहाई मुनफरिद वाकया पेश आया। नवाइला का बसी जाफरे से के 60 साल जोड़ा एक दूसरे को पाने के लिए घर से भाग निकला है, बदकिस्मती से शादी से कबल ही ये जोड़ा खातून के वर्सा के हाथ चढ़ गया। हाथ चढ़ने से ये खातून के वर्सा ने, भाइयों ने, बेटों ने और दीगर रिश्तेदारों ने खातून के आश्रय 60 साल मीर बख्शी खूब दुर्गत बनाई है और पुलिस के भी हवाले कर दिया गया है। जराये से मालूम हुआ कि खातून और उसका आशना पहले से ही शादीशुदा है और बाल बच्चेदार है, मगर उसके बावजूद उम्र के इस हिस्से में पहुंचकर एक दूसरे को पाने के लिए अपने खानदान को छोड़कर भाग खड़े होने पर मजबूर हुए हैं। ये खातून के तो इनकी जो दुर्गत बनाई है इनके अपने बच्चों ने बनाई है या अहले इलाका ने बनाई है? जी सर, उनके अपने बच्चों ने, रिश्तेदारों ने, भाइयों ने और बेटों ने जो है ना इनकी दुर्गत बनाई है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका रमशा। मेरा ख्याल है ये काफी संजीदा सब्जेक्ट भी है कि अगर उम्र के इस हिस्से के अंदर भी आप एक दूसरे को पसंद करते हैं तो मेरा ख्याल है कि आपको कानूनी रास्ता इख्तियार करते हुए एक दूसरे से शादी करनी चाहिए थी। खातून अगर अपने पहले शौहर के साथ नहीं रहना चाहती तो इसकी भी तो कानून इजाजत देता है कि आप खुला ले सकती हैं, जैसे कि अभी पहली स्टोरी के अंदर हम बात कर रहे थे कि खातून के पास ये हक होना चाहिए। आप क्या कहेंगी इसके ऊपर बतौर एक खातून के, बतौर एक मेंबर ऑफ दिस सोसाइटी, लीगल ओपिनियन आपकी बात? आई थिंक व्हेन यू आर मैरिड टू समबडी आप इस तरह किसी के साथ नहीं भाग सकते, दिस इज मॉरली रॉन्ग, दिस इज बाय लॉ रॉन्ग एज वेल। तो पहले तो आई थिंक खातून को खुला लेना चाहिए था और उसके बाद उसका टाइम पीरियड वो 3 मंथ्स का खत्म हो जाता है इद्दत का, देन शी कैन गो एंड देन शी कैन मैरी द पर्सन। उसमें बेशक भाग के शादी करे जिसना मर्जी करे, बट दिस वे व्हाट शी डिड ये गलत था, ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल। ये गलत मैसेज, ये आप अपनी यूथ के लिए गलत मैसेज छोड़ के जा रहे हैं कि आपकी इतनी एज हो गई है, आप समझदार हैं, आपके बाल सफेद हैं और आप इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, दिस इज। लेकिन रमशा अगर हम तरक्की याफ्ता ममालिक की बात करें, अगर हम फर्स्ट वर्ल्ड की बात करें तो वहां पर 80 साल की उम्र के अंदर भी और 90 साल की उम्र के अंदर भी लोग पसंद की शादियां कर लेते हैं, लेकिन जो तरीकाकार है वो ये वाला नहीं होता। पसंद की शादियां ना भी करें तो वो दे कैन स्टे टुगेदर, बट जब उनको लगता है कि वो कंपेटेबल नहीं है अपने पार्टनर के साथ, दे गेट अ डिवोर्स इमीडिएटली। हमारे पास यहाँ पे औरत के लिए राइट टू डिवोर्स, खुला वगैरह सब कुछ है, वो पहले उस
मैकेनिज्म को लॉ को फॉलो कर लें, उसके बाद जो मर्जी करना है वो लोग कर लें। पर हमारी सोसाइटी भी तो इस बात की इजाजत नहीं देती। शायद ये लोग कानूनी रास्ता इख्तियार कर लेते हैं, लेकिन जो लोगों के ताने हैं, जो औलाद के ताने हैं, जो सोसाइटी ने उनको लान तान करनी थी, शायद ये उससे डर के छुप कर भागे हैं। बसूरत दीगर इस उम्र के अंदर तो इंसान काफी बोल्ड हो चुका होता है। जी ऐसे ही है, लेकिन वी नीड टू लर्न कि हमें दूसरों के मामलों में बोलना नहीं चाहिए। हमारी एक बहुत हैबिट बन गई है कि वी पॉइंट फिंगर्स एट अदर्स, जबकि हम खुद वो काम कर रहे होते हैं। तो हमें मोरालिटी हर जगह नहीं लानी चाहिए। और हमारी सोसाइटी तो बहुत ज़्यादा कंस्ट्रेंट्स लगाती है, हमारी सोसाइटी तो अगले का गला दबा देती है, तो ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। यहाँ पर मोरालिटी आपने कहा कि हर जगह नहीं लानी चाहिए, मोरालिटी के बगैर तो मुआशरे ही नहीं बनते। मुआशरों की तामीर तब होती है जब मोरालिटीज हो, अखलाकियात की बात हो। और हमारा दीन इस बात की इजाजत देता है कि आप किसी भी उम्र के अंदर हैं, आप किसी के साथ कंपेटेबल नहीं है। जैसे अभी आपने यूरोप की मिसालें दी है, फर्स्ट वर्ल्ड की मिसाल दी है, आप कंपेटेबल नहीं है, आप अपने रास्ते अलग कर सकते हैं, आप जुदा हो सकते हैं, और फिर अगर उसके बाद भी आप किसी से शादी करना चाहते हैं तो फिर भी आपको कानून इजाजत दे सकते हैं। यहां पर जो मामला हुआ है, मेरा ख्याल है कि वो अवेयरनेस ना होने की वजह से और लोगों के तानों की वजह से हुई है। मे बी दिस कैन बी वन फोल्ड ऑफ द स्टोरी, मगर हमारा जो सोसाइटी है, हम लोग एक डेवलप्ड कंट्री नहीं है जहां पर हम डिसीजन बाय मोरालिटी ले लें। हम एक डेवलपिंग कंट्री हैं और हमें पहले अकॉर्डिंग टू लॉ चलना चाहिए। ये वही बात आ गई दोबारा से कि अवेयरनेस नहीं है, हमें पहले एजुकेट करना चाहिए लोगों को कि उनको पता हो कि उनके राइट्स क्या हैं और उनको अपने राइट्स लेने के लिए क्या मैकेनिज्म यूज करना चाहिए, किस तरह से कोर्ट्स को या किस तरह से सोसाइटी को अप्रोच करना चाहिए। देयर इज ऑलवेज अ पॉजिटिव वे यू कैन अप्रोच बोथ दीज डिपार्टमेंट्स। अब इनको पुलिस के हवाले कर दिया गया है, क्या अंजाम होगा इनका? पुलिस के हवाले किया गया है, अभी हाइप क्रिएट हुई है, कुछ अरसे बाद निकल जाएगी हाइप, फैमिलीज ही केस वापस ले लेंगी और अपने पेरेंट्स को वापस ले आएंगी, तो फिर माफी तलाफी हो जाएगी। लेकिन उनकी विश का, उनकी विल का क्या बनेगा, जो एक दूसरे को वो चाहते हैं उसका क्या होगा? और जिस शख्स के साथ वो खातून रहना नहीं चाहती, जिस खातून के साथ ये भागा हुआ शौहर नहीं रहना चाहता, उनकी ख्वाहिशात का क्या होगा? क्या इसी तरह घुट घुट के जीना होगा? क्या इसी तरह सोसाइटी के ऊपर हम कदगने लगाते रहेंगे, सोसाइटी का दम दबाकर हम उन्हें मार देंगे? यही तो एम्प्टी शेल मैरिजेस हैं जो कि आजकल हमारी सोसाइटी में बहुत ज्यादा हैं। और काफी लेडीज एंड इवन मेन, दे डू नॉट लीव देयर पार्टनर्स कंसिडरिंग द फैक्ट कि उन पे लेबल किया जाएगा, उनकी इज्जत कम हो जाएगी। और एम्प्टी शेल मैरिजेस का इफेक्ट ना सिर्फ उन लोगों पर होता है बल्कि उनकी अगली जनरेशंस पर भी होता है। वी नीड टू बी बोल्ड इनफ टू टेक अ स्टैंड फॉर आवर सेल्स। अगर आप इफ यू आर नॉट कंपेटेबल विद योर पार्टनर, यू कैन टेक अ स्टेप एंड यू कैन टेक अ डिवोर्स। आप ये जो खवातीन और ये खातून और ये जो साहब घर से भागे थे, इन्होंने तरीकाकार दुरुस्त नहीं अपनाया, लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आप अपने साथी के साथ, अपने पार्टनर के साथ नहीं रहना चाहते, तो कहानी को खूबसूरत मोड़ दीजिए और रास्तों को अलग कीजिए, बजाय इसके कि जिंदगियों को अजीरन कीजिए। आपने अपने बच्चों के लिए भी ताने छोड़ दिए हैं इस सोसाइटी के सहने के लिए, और खुद भी आपको ताने सहने पड़ेंगे। लेकिन आप बोल्ड इनफ हैं, आपका रास्ता दुरुस्त नहीं था, आपकी ख्वाहिश जो है उसके ऊपर तो खैर कुछ नहीं कहा जा सकता, ख्वाहिशें सबकी होती हैं, और फिर दिल तो बच्चा है जी। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जुर्म की मजीद कहानियां हमारे पास मौजूद हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, कहानी है कराची की, कराची जहां पर एक हवाजादी इंसाफ लेने के लिए दर बदर फिर रही है। इस हवाजादी के साथ कहीं और किसी डेरे के ऊपर किसी वडेरे खानजादे जागीरदार ने जुल्म नहीं किया, बल्कि जुल्म करने वाले कानून के मुहाफिज हैं। कहानी क्या है, राजा इमरान हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं। जी राजा इमरान। जी बिल्कुल राय साहब, इंतहाई अफसोसनाक कहानी है ये। इस हवाले से क्योंकि मैं बात करता चलूं आईजी सिंह के तबादले पे, तो आईजी सिंह सरापा एफजाई नजर आए, लेकिन ये जो मुतासरा खातून है जो नाजिया नाम की, ये तकरीबन पिछले 10 दिन से जो है आप दरख्वास्त दे चुकी है, लेकिन इसकी सुनवाई कहीं नहीं हुई। नाजिया के हवाले से जब बात हुई नाजिया से, तो उसका कहना ये है कि सादक एक इमरान गुज्जर नामी एक किरदार था पुलिस का, जिसे 2 माह कबल जो है उसके करतूतों की वजह से उसे जो है डिस्मिस फ्रॉम सर्विस कर दिया था पुलिस डिपार्टमेंट से। उसके ही 2 शहबाज का बताया जा रहा है कि वो इससे ज्यादती की है और इसको असले के नोक पर जो है इसके घर से ले गया और किसी दूसरी जगह पर जाकर ज्यादती का इसे निशाना बनाया है। इस हवाले से क्योंकि एप्लीकेशन की अगर बात की जाए तो 20 से 22 तारीख को एप्लीकेशन थाने में दी, जो कि ब्रिगेड थाना है, ब्रिगेड थाने
इसमें, लेकिन इसकी FIR नहीं हुई और उसके बाद इसमें जो है खातून ने कोर्ट से जो ऑर्डर लेके आज FIR उसकी जो है वो दर्ज करवाई, लेकिन 506B की FIR हुई, जाति की FIR इस वजह से नहीं हुई कि वो इस थाने की हदूद में नहीं हुआ। इस हवाले से आज नाजिया नामी इस खातून ने जो दरख्वास्त जो है महमूदाबाद थाने में दी है और अभी तक FIR नहीं हुई है, लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि शहबाज नामी जिस शख्स के हवाले जिस पे इल्जाम लगाया जा रहा है, इसी हवाले से मेरी जब थाना ब्रिगेड के SHO से बात हुई तो उनका ये कहना था जी कि इनकी आपस में दोनों खातून और शहबाज नामी जो मर्द है इनकी दोस्ती है, और इस हवाले से मेरे पास तो कोई ऐसी डिटेल नहीं, क्योंकि खातून का इल्जाम ये भी है कि ब्रिगेड थाने की जो भीड़ जो जमा की जाती है SHO के लिए वो भी ये शहबाज जो है जमा करके देता है, लेकिन इस हवाले से लातअल्लुकी का जो है इजहार किया SHO ब्रिगेड जो है नवीद समरो, उन्होंने लातअल्लुकी का अपना इजहार किया। और लेकिन राजा राजा इमरान ये बताइए कि पुलिस के बाकी हाई अप्स कहाँ पर हैं? कोई DSP वहां मौजूद नहीं है, कोई SP मौजूद नहीं है, कोई DIG IG कहाँ पर हैं? क्या ये सब लोग अपने ट्रांसफर तबादलों के चक्कर में पड़े हुए हैं? क्या ये सब लोग जो है वो अपने अपने धंधों के अंदर लगे हुए हैं? किसी गरीब अवाम का, किसी हवाजादी का इनको कोई फिक्र नहीं है कि वो खातून है और 10 दिन से अपनी दरखास्त लेकर जा रही है, दरखास्त झूठी है या सच्ची है ये फैसला तो बाद में होगा, लेकिन एक मरतबा उसकी FIR तो दर्ज की जाए। क्या इस खातून ने किसी हायप के साथ रابطہ किया? देखें राय साहब, इस हवाले से इस खातून ने जो है दोनों एप्लीकेशन जो है वो IG सिंह को भी भेजी और एडिशनल IG को भी भेजी, और इस हवाले से क्योंकि अगर बात की जाए कराची पुलिस ने भी एक हेल्पलाइन बनाया जो एडिशनल IG के हुक्म नामे पर बना हुआ है, और इसी हवाले से जो है एक आवाम के लिए हेल्पलाइन जो है वो IG सिंध की जानों से भी ऐलान के बाद बनी गई है। दोनों पे इस खातून का, नाजिया नामी खातून का कहना है कि दोनों पे मैंने शिकायत दर्ज की, लेकिन कहीं से भी मुझे रिस्पांस नहीं मिला, जिसके बाद कोर्ट का दरवाजा खटकाया और वहां से जाकर FIR करवाने के वास्ते जो ऑर्डर लेके आई है, उसके बाद 506B की जो जान से मारने की धमकियां दी जा रही है उसकी FIR तो दर्ज हो गई है। अलबत्त इसके साथ जो ज्यादती हुई, जो ये मुबैना तौर पे अपने साथ ज्यादती के इल्जाम लगा रही है, इस हवाले से अभी तक FIR नहीं हुई। अलबत्त दरख्वास्त जरूर जो है महमूदाबाद थाने में। बहुत बहुत शुक्रिया राजा इमरान, आपका रमशा चौधरी। हेल्पलाइन के ऊपर इतला की गई, दरखास्तें लेकर ये खातून दर बदर फिर रही है, पुलिस के हाई अप्स के दफातर के अंदर गई है, कोई सुनवाई नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है तो वो अपने धंधों के अंदर लगी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है तो उसके अपने मसाइल खत्म नहीं हो रहे, आखिर गरीब अवाम की कौन सुनेगा? कोई और रास्ता भी है वकील के पास जाने के लिए? इस खातून के पास पैसे नहीं होंगे कि कोई प्राइवेट इस्तगासा दायर कर दे? क्या करे गरीब आदमी इस मुल्क में? देखिए, सबसे बेस्ट वे तो यही था कि पुलिस डिपार्टमेंट के किसी हायरार्की में हेड के ऊपर उनको जाके कोई रिपोर्ट दें और सारा कुछ करें, लेकिन सबसे बेस्ट वे यही है कि आप रिट दायर करें हाई कोर्ट के अंदर और वहाँ पर अपना केस 20A 22B के अंदर लेके जाएं, और वहाँ पर आप पूरे डिपार्टमेंट को कोर्ट में बुलाएं और उसके बाद कोर्ट डिसाइड करेगी कि क्या करना है। अगर उनके पास पैसे नहीं है किसी लॉयर को देने के लिए एंड ऑल, तो देर आर अ लॉट ऑफ लॉयर्स जो प्रो बोनो पर या फ्री लीगल एड में करते हैं। पाकिस्तान बार काउंसिल के पास ही अपना केस लेके जाएं, सिंध बार काउंसिल के पास ही केस लेके जाएं, वो लोग प्रोवाइड करते हैं फ्री लीगल सर्विसेज, तो उसके उसको यूज करके ही अपना केस प्लीड कर सकती हैं, क्योंकि पुलिस नाजिया सवर जो मुतासरा खातून है जिसके साथ ये जुल्म हुआ है वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद है, उसकी गुफ्तगु भी सुन लीजिए और उसको एडवाइस भी कीजिए कि उसे क्या करना चाहिए। नाजिया, क्या मामला हुआ आपका, कुछ हमें बताएंगी? क्या आप पुलिस के आला अफसरान के पास गई, किसी ने आपकी सुनवाई की या नहीं की? हमारा रिपोर्टर का कहना यह है कि आपकी सुनवाई कहीं नहीं हो रही। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम जी। मैं, मेरे साथ ये वाकया पेश आया, सबसे पहले मैं ब्रिगेड थाने गई, वहाँ के SHO साहब ने मेरी FIR नहीं काटी और मुझे कोर्ट के चक्कर लगवाए, फिर मैं कोर्ट का ऑर्डर लेकर आई, फिर भी उन्होंने मेरी ज्यादती वाली जो मेरे साथ ज्यादती हुई है, पहले 3 से 4 दफा ज्यादती की गई है, इतना जुल्म उस बंदे ने मेरे ऊपर किया, उसके खिलाफ कोई इन्होंने FIR नहीं काटी, बल्कि जो मेरे घर में तोड़ फोड़ हुई है, मेरा फोन सेल उसने तोड़ा है, घर में आके धमकियां दी है, असला दिखाया है, उस चीज के ऊपर उन्होंने मेरी FIR काटी है। ब्रिगेड थाने के ऊपर उन्होंने ये मेरी ज्यादती की इसलिए नहीं काटी, वो कहने लगे ये हमारे हमारे इसके एरिया में नहीं आता, तो अब ये मुझे, लेकिन जो तोड़ फोड़ हुई है, जो आपके साथ गालम ग्लोच हुई है, जो आपको धमकियां दी गई हैं, वो उसी जगह उसी वेन्यू की बात है जहां पर आपसे ज्यादती की गई? जी जी, उसी वेन्यू के, ब्रिगेड थाने के हदूद में आता है वो।
आप हमारे साथ रहिए, हमारे साथ वकील साहब मौजूद हैं, रमशा चौधरी हैं, ये आपको गाइड करती हैं, आपको एडवाइस करेंगी आपको क्या करना चाहिए इस हवाले से। जी रमशा गाइड कीजिए इन्हें। देखिए इनके दो केसेस बन रहे हैं, एक इन पे ज्यादती का बन रहा है और दूसरा इनको थ्रेट किया जा रहा है और इनको डैमेज, इनकी प्रॉपर्टी भी डैमेज कर रहे हैं, इनको फिजिकली हार्म भी कर रहे हैं। तो अब ये इन्होंने अप्रोच किया है, पुलिस को अप्रोच किया है, दे आर नॉट गोना डू एनीथिंग। कोर्ट से आप ऑर्डर भी ले आई हैं तो वो अगर उस ऑर्डर के थ्रू भी अगर आपकी FIR नहीं काट रहे उस क्राइम पर जिस पर आप चाहती हैं, तो आप कोर्ट के पास दोबारा जा सकती हैं। एंड इफ यू लैक मनी तो सबसे बेस्ट आपके पास यही तरीका है कि आप सिंध बार को अपनी अप्रोच करें या पाकिस्तान बार को अप्रोच करें, दे विल प्रोवाइड यू विद फ्री लीगल सर्विसेज और उसके थ्रू आप अपना केस प्लीड करवा सकती हैं। दिस इज द ओनली बेस्ट वे यू कैन टेक दिस केस फर्दर। नाजिया आपके पास मेरा ख्याल है कि तमाम तर इंफॉर्मेशन रमशा ने जो दी है वो आ चुकी है, और चूंकि पुलिस सारे मामले के अंदर हमें पार्टी नजर आती है और यह तवक्को नहीं की जा सकती कि पुलिस आपको इंसाफ देगी। जो दफात आप चाहती हैं, जो जुर्म आप बता रही हैं, उसके मुताबिक आपका मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। अब अगला मामला यह आ जाता है कि दोबारा अदालत के पास जाने के लिए आपको एक मरतबा फिर रकम खर्चनी पड़ेगी। उसके लिए रिमशा ने आपको मशवरा यह दिया है कि आप पाकिस्तान बार काउंसिल या फिर सिंध हाईकोर्ट बार काउंसिल के दफ्तर के अंदर जाइए, वहां पर फ्री लीगल एड सेल मौजूद हैं जो आपकी मुफ्त कानूनी मुआवनत करेंगे। इसके अलावा दिन टीवी का प्रोग्राम क्राइम वॉच, इसकी भी फ्री लीगल एड सर्विस मौजूद है जो कराची के अंदर आपको मुफ्त वकील की सहूलत फराहम कर सकती है। हमारे रिपोर्टर राजा इमरान आपके साथ राब्ते के अंदर रहेंगे और आपकी मुकम्मल मुफ्त कानूनी मुआवनत आपको फराहम करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। गुज़श्ता रोज हमने एक स्टोरी की थी जिसके अंदर यह बताया था कि पुलिस के एहलकारों के साथ क्या सलूक किया जाता है, कितना फंड उनके साथ मुख्तस किया जाता है, उनसे काम क्या लिया जाता है, और एक मुकदमे के लिए सिर्फ 450 रुपए मुख्तस किए जाते हैं, और वो 450 रुपए भी लाजिम नहीं कि आपको मिल जाए। वो थाने के अंदर आते थे और थाने के अंदर दीगर मामलात के अंदर खर्च हो जाते थे। नतीजा ये था कि साहिल को अपनी जेब से कागज पेंसिल स्टेशनरी से लेकर कन्वेंस तक के मामलात को सॉर्ट आउट करना पड़ता था। अब हमारी खबर के बाद सूरत हाल कुछ बदली है और IG पंजाब ने ये अहकाम जारी किए हैं कि वो इन्वेस्टिगेटर्स जो किसी केस को इन्वेस्टिगेट करेंगे, तमाम तर रकूम बराह रास्त उनके अकाउंट में भिजवाई जाएंगी। मजीद इस नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर इमरान शमसी मौजूद हैं, तफसील उनसे जानते हैं। जी इमरान शमसी, तफ्तीश के पैसे बड़े अफसरान की जेबों में नहीं जाएंगे, जो कि आला अफसरान अपनी जेबों के अंदर तफ्तीश के पैसे रख लेते थे, जिसके बाद इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज जो है वो मुदईयों के साथ या मुलजमों के साथ मिलकर जो है अपने मुलजमान को पकड़ने के लिए मुदईयों के साथ जब पैसे उनसे लिया करते थे। उसके बाद IG पंजाब ने यह अहकाम जारी कर दिए गए हैं कि तमाम जो जो चीजें होंगी, जो इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज होगा उसके फ्रांसी के जो अखराज खुद उठाते हैं उसके मुताबिक जो तमाम तर जो इन्वेस्टिगेशन विंग के जो डायरेक्टली इनके अकाउंट खोला जाएगा, जो कि उसका चेक एंड बैलेंस IG पंजाब ऑफिस में किया जाएगा और उसका जो SP जो होगा वो एक बनाया जाएगा सरबरा, जो कि तमाम अकाउंट्स को जो है वो रोजाना की बुनियाद पर कंप्यूटराइज जो है वो अब IG पंजाब को रिपोर्ट बनाएगा महीने की, और उसके साथ साथ जो इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज है उसके नाम का अकाउंट खुलेगा। ये पैसे तफ्तीश मुकम्मल करने के बाद मिलेंगे या तफ्तीश की इब्तिदा के अंदर ही फ्राहम कर दिए जाएंगे? जब तफ्तीश का आगाज किया जाएगा जिस जिस तरह मिसल के लिए उनको जो सामान चाहिए होगा उसके मुताबिक जो है वो डायरेक्टली जो उनके अकाउंट में पैसे होंगे वो ट्रांसफर किए जाएंगे और उसके बाद। बहुत बहुत शुक्रिया आपका रिमशा। अगरचे हमारी दरखास्त के ऊपर मुकम्मल तौर के ऊपर अमल दरामद तो नहीं हो सका, लेकिन चलिए जुज़वी तौर के ऊपर से ही कुछ ना कुछ अमल दरामद जरूर हुआ है। 450 रुपए बड़े ही गैर मुनासिब रकम है जो किसी केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए दिए जाते हैं। डू यू थिंक कि 450 रुपए के अंदर एक केस की इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो सकती है? नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकती। यहाँ पे मैं एक पॉइंट ऐड करूंगी कि अभी जुडिशल काउंसिल की मीटिंग हुई थी, सारे जजेस वहां मिले थे, तो सिविल जजेस ने और सेशन जजेस ने एक ये जी एक पॉइंट रेज किया है
कि इन्वेस्टिगेशन के लिए इनको एक अलग से डिपार्टमेंट बना देना चाहिए, जो कि पुलिस के जो पुलिस जाके इन्वेस्टिगेशन करती है वो टोटली अलग हो जाए, एक ऑर्गन अलग हो जाए जो सिर्फ इन्वेस्टिगेशन करे। थोड़ा सा समझ रहा है यहाँ पर कि अभी भी पुलिस के अंदर दो डिपार्टमेंट है, एक ऑपरेशंस है एक इन्वेस्टिगेशंस है, क्या ये तय हुआ है कि वो पुलिस से हटकर कोई और डिपार्टमेंट? बिल्कुल कह रहे, एक सेपरेट डिपार्टमेंट होना चाहिए कि जो भी केस FIR वगैरह हो, जो हो, सारी डिटेल्स लेकर वो बाद में उस डिपार्टमेंट के पास जाएं और फिर वो डिपार्टमेंट बिल्कुल विदाउट एनी बायस आपकी सारी इन्वेस्टिगेशन करे, क्योंकि यहाँ पर इस एस्पेक्ट में पुलिस या तो पैसे खाती भी है एक्स्ट्रा, या तो उनको पैसे मिलते नहीं है, इनको कोई मसला बन जाता है, यहाँ पे बहुत ज्यादा बायस आ जाता है कि हमारे मुल्क में ये रिश्वत वाला काम बहुत ज्यादा चलता है, तो वी आर नॉट इवन श्योर कि हमारी इन्वेस्टिगेशन सही से होती है कि नहीं। की कोई और मिसालें हमारे पास मौजूद हैं क्या, किसी और मुल्क के अंदर इस किस्म की मिसाल है? यूके के अंदर पुलिस अलग है और उनका क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस अलग है, जो कि इन्वेस्टिगेशन सारी करती है, उनकी डिटेल में करती है। पुलिस को सर्टन राइट्स दिए गए हैं, स्टॉप एंड सर्च एक्सेट्रा वगैरह, जहां पे वो रोक कर देख सकते हैं या वारंट्स लेकर किसी प्रॉपर्टी को सर्च कर सकते हैं, बट टोटली अलग से इन्वेस्टिगेशन के लिए उनके पास डिपार्टमेंट्स अलग हैं। इवन US में उनका FIA ये सारे इस तरह की उनकी वो डिपार्टमेंट्स प्रॉपर अलग हैं। पुलिस असलाहत की जरूरत है, ये खान साहब जब अपोजिशन में थे तब भी कहते थे, और मिसालें तो खैर वो यूरोप की ही दिया करते थे। हम तवक्को रखते हैं, उम्मीद रखते हैं कि इस मिसाल के ऊपर ही अमल दरामद कर लें, इस वादे के ऊपर ही वो लोगों के काम आ जाएं कि शायद लोगों को इंसाफ की फराहमी जो है वो यकीनी बनाई जा सके। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, अपने मेज़बान राय हसनैन को इजाज़त दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।